यह महिला अपने बेटे की बहू का हाथ जला देती है और बोलती है कि तुझे काम करना नहीं आता, निकम्मी है तू। और उनका बच्चा ये सब देख लेता है और अपने पापा को जाकर बताता है कि दादी माँ ने मेरी मम्मी का हाथ चला दिया। और वह लड़का आता है तो देखता है कि उसकी बीवी को उसकी माँ मार रही होती है। तो वह बोलता है कि क्या कर रही हो, तो उसकी माँ बोलती है कि यह काम नहीं करती है। वह लड़का बोलता है कि यह काम कर तो रही थी। तो उसकी माँ बोलती है कि तुम इसकी साइड ले रहा है। तो लड़का बोलता है कि उनकी साइड क्यों ना लूं, मेरी बीवी है, गरीब घर की है, तो क्या हुआ, इसमें अमीर लड़की से ज्यादा गुण है। और उसकी माँ फिर उस लड़के को भी भला बुरा कहती है। तो वह लड़का बोलता है कि कोई बात नहीं है, मैं घर छोड़कर चला जाता हूँ अपनी बीवी को लेकर। तो उसकी माँ बोलती है कि छोटी सी बात के लिए तुम घर छोड़कर जाए। वीडियो में आगे क्या हुआ देखने से पहले वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। फिर वह अपनी बहू से बोलती है कि मेरे बेटे को बोल छोड़कर ना जाए, आज के बाद मैं तुमसे कभी भी कोई गलत बर्ताव नहीं करूंगी।